नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शंकर और प्रतीक कार केयर यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज मेरे पास आई हुई है स्कॉर्पियो 2008 की मॉडल। एमोग इंजन दिया हुआ है इस गाड़ी में। ये गाड़ी चलते चलते अचानक धुआं मारने लगी और इंजन करकराहट भर गई। इंजन से पूरा नोकिंग की साउंड आ रहा है और गाड़ी रेस करने पे पूरा पीछे से इतना धुआं मार रहा है कि पीछे से कुछ दिख ही नहीं रहा है और गाड़ी चलने की स्थिति में है ही नहीं है। तो चलिए चेक करते हैं और आपको दिखाता हूँ कि इसमें से कैसे धुआं आ रहा है गाड़ी से। दोस्तों, इस गाड़ी को हमने अभी चेक किया है। चेक करने के बाद में जैसा कि मैंने देखा है, इसका कैपिट बुलेट गया हुआ है। कैपिट वाल्व और बुलेट आता है, तो इसके बुलेट का प्रॉब्लम लग रहा है मुझे। तो अभी इसको पूरा खोलेंगे और खोलने के बाद में बुलेट नया डालेंगे। बुलेट नया डालने के बाद में देखते हैं कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये गाड़ी रेस करने के बाद में अभी बिल्कुल भी इंजन से नॉकिंग नहीं कर रहा है। इंजन एकदम स्मूथ है और रेस करने के बाद में धुआं भी नहीं मार रही है गाड़ी। तो चलिए मैं दिखाता हूँ। करो रेस। बस जैसा कि आप देख सकते हो फ्रेंड्स, अभी इस गाड़ी की धुआं नहीं आ रही है और इसका प्रॉब्लम हो गया है सॉल्व। इसी के साथ वीडियो ख़त्म करते हैं। थैंक यू। करो, थोड़ा रेस करो, करो करो।